हाय नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube चैनल स्टडी जोन में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में आपको रेलवे में निकली आरपीएफ वैकेंसी के बारे में बताऊंगा। रेल मंत्री पीयूष गोयल ने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर ट्वीट करके इन पदों के बारे में बताया है कि रेलवे में आरपीएफ के 9500 पदों पर भर्तियां होंगी। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल से बताऊँगा क्वालिफिकेशन क्या रहेंगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा और सिलेबस क्या रहेगा। इससे पहले दोस्तों अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों चलते हैं वीडियो की ओर। 9500 पदों पर भर्तियां होंगी दोस्तों, और 50% सीटें महिला आरक्षित हैं। महिलाओं के लिए बहुत बड़ा मौका है, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है ये। और लास्ट डेट से दोस्तों 30/6/18। क्वालिफिकेशन दोस्तों 10th पास है, कोई भी बोर्ड हो, कोई भी सब्जेक्ट हो। और एज है दोस्तों 18 से 25। एज रिलैक्सेशन दोस्तों ओबीसी 3 साल के लिए है दोस्तों, 3 साल की छूट है। एससी एसटी 5 साल की। और आपकी एज अकाउंट होगी दोस्तों जुलाई 2018 से। और सैलरी ग्रेड पे में मिलेगा दोस्तों आपको 5200 से 20,500 या फिर 200 के करीब आपको ग्रेड पे मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसेस है दोस्तों, रिटन एग्जाम है, फिजिकल है, मेडिकल है। और रिटन एग्जाम में दोस्तों जनरल इंटेलिजेंस, रीजनिंग, ये आपकी 35 नंबर की आएंगे दोस्तों। और मैथ भी दोस्तों 35 नंबर का आएगा। और जनरल अवेयरनेस, जीके और जनरल साइंस, ये दोस्तों आपकी 50 नंबर के आएंगे दोस्तों। और क्वालिफाइड मार्क दोस्तों 35% यानी कि 35% तो आपको लाने ही लाने हैं जनरल ओबीसी। और 30% एससी एसटी। फिजिकल में दोस्तों मेल जनरल ओबीसी हाइट मांग रखी है दोस्तों 165 सेंटीमीटर। एससी एसटी के लिए है 160 सेंटीमीटर। और चेस्ट है 80 से 85 सेंटीमीटर, यानी कि 5 सेंटीमीटर का फुलाव मांगा है। रही फीमेल के लिए बात, फीमेल के लिए है जनरल ओबीसी 157 सेंटीमीटर और एससी एसटी 152 सेंटीमीटर। रनिंग में दोस्तों मेल के लिए है 1600 मीटर 5 मिनट 45 सेकंड में ये रेस पूरी करनी है दोस्तों। हाई जंप है 3 फीट 9 इंच और लॉन्ग जंप है दोस्तों 14 फीट। और फीमेल के लिए दोस्तों 800 मीटर की दौड़ लगानी है 3 मिनट 40 सेकंड में। और हाई जंप है 3 फीट और लॉन्ग जंप है दोस्तों 9 फीट। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें। जय हिंद, जय भारत।